Dear students, Assalamu alaikum. As we were discussing the power system protection labs, so today we are going to discuss the experiment number 13. The objective of this experiment is to perform the short circuit analysis using ETAP. So first of all, what are short circuit currents? Short circuit currents are currents that introduce large amount of destructive energy in form of heat into a power system. So already we have discussed different faults and the fault types. So when the path of the load current is cut short because of the breakdown of insulation, we can say that a short circuit has occurred. These faults due to insulation flashover are many times temporary. So short circuit currents are the currents that can introduce a large amount of heat, because when short circuit results, the magnitude of the fault current or the short circuit current is many times larger than the normal nominal current. So the reliability and the safety of the electric power distribution systems depend on the accurate and thorough knowledge of short circuit fault currents that can be present and on the ability of the protective devices to interrupt these currents. Short circuit analysis is required to ensure that existing and new equipment ratings are adequate to withstand the available short circuit energy available at each point in the electrical system. A short circuit analysis will help to ensure that personnel and equipment are protected by establishing proper interrupting ratings of the protecting devices, that is the circuit breakers and the fuses. So faults are always there on the system and no system is fault free. So we can enhance the reliability of performing by performing the short circuit analysis on the software before putting our design system into the real time working. So कोई भी आपके पास सिस्टम हो उस पर फॉल्ट तो होते हैं और कोई भी सिस्टम फॉल्ट फ्री नहीं होता, लेकिन हमें इन फॉल्ट को रिमूव करना होता है ताकि हम अपने लॉसेस को जो है वो मिटिगेट कर सकें. तो शॉर्ट सर्किट एनालिसिस जो है उसकी रीडिंग्स जो हम किसी सॉफ्टवेयर पर लेते हैं वो हमें इंश्योर करती हैं कि हम अपने जो एग्जिस्टिंग इक्विपमेंट्स हैं और जो न्यू इक्विपमेंट्स हैं उनकी रेटिंग्स को एडिक्वेटली जो है वो हम उनकी रेटिंग्स जो है वो उनको असाइन कर सकें. तो शॉर्ट सर्किट एनालिसिस जो है वो हेल्प करता है कि हम इंश्योर करें ना सिर्फ इक्विपमेंट की सेफ्टी बल्कि पर्सन की भी सेफ्टी. On large systems, short circuit analysis is required to determine both the switchgear ratings and the relay settings. No substation equipment can be installed without knowledge of complete short circuit values for the entire power distribution system. The short circuit calculations must be maintained and periodically updated to protect the equipment and the lives. So by having the knowledge of the short circuit current's maximum and the minimum ranges of these short circuit current values, we can rate our protective devices accordingly to ensure safety, and these calculations must be maintained and periodically updated to protect the equipment and the lives. Benefits of short circuit analysis: reduce the risk a system could face and helps to avoid the losses, increase the safety and the reliability of the power system and the related equipment, evaluates the application of the protective devices and the equipment, and identifies the problem areas in the system. Next is the apparatus. So you need a computer and the electrical transient analyzer program. For procedure, we are moving towards the ETAP software. And last lab में मैंने आपको जो है वो single line diagram बनाना सिखाई थी, और उसके अलावा आप लोगों ने सीखा था कि हमने उसका लोड फ्लो एनालिसिस किस तरह से रन करना है. सिंगल लाइन डायग्राम आपने ई टैप पर किस तरह से बनानी है और आपने उसका जो है वो लोड फ्लो एनालिसिस किस तरह से रन करना है, लास्ट लैब में आपने ये सीखा था. और अब हम करने जा रहे हैं शॉर्ट सर्किट एनालिसिस. तो उसके लिए मैंने एक वन लाइन डायग्राम बनाई हुई है. आप इस वन लाइन डायग्राम में देख सकते हैं कि सबसे पहले जो है वो मैंने एक पावर ग्रिड जो है वो यहाँ पे पुट किया है.
पावर ग्रिड की आप लोग जो है उसका नेम देंगे, रेटिंग देंगे। मैंने 100 MVA लिया। उसके बाद जो है मैंने यहाँ पे एक बस प्लेस की है। बस की जो है वो आप वोल्टेजेस देंगी उसी तरह से जो लास्ट टाइम आपने जिस तरह से वन लाइन डायग्राम कंस्ट्रक्ट की थी, सिमिलरली बिल्कुल उसी वे में जो है वो आप वन लाइन डायग्राम जो है वो कंस्ट्रक्ट करेंगे। उसके बाद जो है एक ट्रांसमिशन लाइन मैंने पुट की है। ट्रांसमिशन लाइन के बाद अगेन जो है वो मैंने एक और बस नंबर 2 जो है वो पुट की है, 13.2 KV की। उसके बाद जो है वो मैंने एक सर्किट ब्रेकर पुट किया है। यहाँ से आप जो है वो सर्किट ब्रेकर सेलेक्ट करेंगे और उसको पुट कर देंगे। सर्किट ब्रेकर पुट करने के बाद जो है मैंने एक ट्रांसफार्मर लिया जो कि बस नंबर 2 और बस नंबर 3 के साथ कनेक्टेड है। तो ट्रांसफार्मर की प्राइमरी 13.2 KV है और सेकेंडरी जो है 4.6 KV है। सो इट इज़ अ स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर। इसी तरह से सर्किट ब्रेकर जस्ट आपके पास इस सिंगल लाइन डायग्राम में न्यू एलिमेंट है। बाकी सब एलिमेंट्स जो है वो आप अपनी प्रीवियस लैब्स में जो है वो यूज़ कर चुके हैं। तो सर्किट ब्रेकर की आपने इंफॉर्मेशन में इसका आईडी देना है और ये सर्किट ब्रेकर फ्रॉम किसके साथ कनेक्टेड है एंड टू। सो इट इज़ कनेक्टेड फ्रॉम द ट्रांसफार्मर 1 टू द बस 3। उसके बाद इसकी रेटिंग में आपने इसके कॉन्टीन्यूस एम्पेयर्स देने हैं जिसको आप कोई वैल्यू सेलेक्ट कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ पे मैंने इसकी 1200 सेलेक्ट कर ली है, या आप इन वैल्यूज़ जो आपके पास आ रही हैं इसके अलावा भी कोई और वैल्यूज़ जो है वो आप दे सकते हैं। उसके बाद जो है वो एक और बस मैंने 3 कनेक्ट की। उसके बाद मैंने एक और ट्रांसमिशन लाइन पुट की और उसके सारे पैरामीटर्स दिए। उसके बाद मैंने एक और बस 4 कनेक्ट की, अगेन 4.6 KV की, जिसके साथ जो है वो मैंने मल्टीपल लोड्स लगाए हैं, लोड नंबर 1, लोड नंबर 2, लोड नंबर 3, और इन लोड्स की जो है वो डिफरेंट रेटिंग्स हैं। इसी तरह से आप अपनी चॉइस से कोई भी वन लाइन डायग्राम जो है वो कंस्ट्रक्ट कर सकते हैं और डिफरेंट उस पर लोड्स वगैरह कनेक्ट कर सकते हैं। ठीक है, अब नेक्स्ट जो है हम इसका आप जो है पहले लोड फ्लो अगर परफॉर्म करना चाह रहे हैं तो उसका लोड फ्लो एनालिसिस परफॉर्म कर लें। ठीक है, ये आपके पास लोड फ्लो एनालिसिस जस्ट लाइक जैसे हमने लास्ट टाइम परफॉर्म किया था तो वैसे हो गया आपके पास। उसके बाद अगर मज़ीद आप इसमें कुछ एडिशन करना चाह रहे हैं या कोई एलिमेंट कट करना चाह रहे हैं तो आप वो कर सकते हैं। और उसके बाद जो है वो हम इसका शॉर्ट सर्किट एनालिसिस जो है परफॉर्म करेंगे। उसके लिए आप इसके ये जो शॉर्ट सर्किट एनालिसिस का टैब है इस पर क्लिक करेंगे। और उसके बाद ये शॉर्ट सर्किट एनालिसिस परफॉर्म करने से पहले हमें जो है इसकी किसी भी बस को जो है वो फॉल्ट करना, ठीक है, फॉल्ट इंट्रोड्यूस करवाना है। तो फॉल्ट इंट्रोड्यूस करवाने का एक तो ये मेथड है कि आप इस पे राइट क्लिक करके इस पे फॉल्ट को क्लिक करेंगे तो ये आपके पास बस जो है वो रेड हो जाएगी और फॉल्टेड हो जाएगी। अदर इसका भी ये है कि आप इसके जो है एडिट स्टडी केस में जाएं और वहाँ से आपके पास एक फॉल्ट का ब्लॉक होगा और एक आपके पास जो है डोंट फॉल्ट का ब्लॉक होगा। अब अगर मैं बस नंबर 3 पर जो है वो फॉल्ट इंट्रोड्यूस करवाना चाह रही हूँ तो मैं बस नंबर 3 को सेलेक्ट करूँगी, उसके बाद फॉल्ट पर क्लिक करूँगी तो हमारे पास जो बस नंबर 3 जो है वो फॉल्टेड हो जाएगी और बाकी बस नंबर 1, 2 और 4 जो है वो डोंट फॉल्ट एरिया में आ जाएंगी। इसी तरह से अगर आप बस नंबर 4 पर भी फॉल्ट करवाना चाह रहे हैं तो बस नंबर 4 को भी फॉल्टेड कर दें। और अगर मैं चाह रही हूँ कि बस नंबर 4 जो है वो डोंट फॉल्ट एरिया में आ जाए तो फिर बस नंबर 4 को क्लिक करके मैं इसको डोंट फॉल्ट एरिया में ले आऊँगी। तो इस टाइम हमारे पास जस्ट बस नंबर 3 पर जो है वो मैंने फॉल्ट इंट्रोड्यूस करवाया है। अच्छा जी, फॉल्ट इंट्रोड्यूस करवाने के बाद उसके बाद जो है वो मैं इसको रन 3 फेज डिवाइस ड्यूटी करूँगी ताकि हमारे पास जो है वो शॉर्ट सर्किट की आपके पास रिजल्ट आ जाएँ। तो बस नंबर 3 फॉल्टेड थी। बस नंबर 3 पर आपके पास आप देख रहे हैं कि जो करंट की वैल्यू आई है, जो कि फॉल्ट करंट की वैल्यू आई है, वो हमारे पास जो है शॉर्ट सर्किट करंट की जो वैल्यू है वो 19.5 किलो एम्पेयर आई है। इसी तरह से जो आपके पास इधर मैक का टैब गिवन है ये भी अगेन 3 फेज फॉल्ट रन करवाने के लिए, लेकिन ये हाफ साइकिल के लिए। और यहाँ से आप मैक्स के जो आपके पास टैब गिवन है यहाँ से आप अपर लिमिट ले सकते हैं फॉर द शॉर्ट सर्किट करंट, और ये जो आपके पास मिनिमम है इट इज़ फॉर द 30 साइकिल्स। ठीक है, यहाँ से आप लोग जो है वो लोअर रेंज ले सकते हैं फॉर द शॉर्ट सर्किट करंट्स। उसके अलावा आपके पास नेक्स्ट जो है वो डिस्प्ले ऑप्शंस हैं। डिस्प्ले ऑप्शंस में जाके आप जो है वो फॉल्ट करंट की जो है वो कैटेगरी ले सकते हैं कि आप फॉल्ट करंट जो है वो कौन सा ले रहे हैं। उसके अलावा वोल्टेज की यूनिट्स ले सकते हैं
और इसके अलावा जो है वो आप एसी पर जाके जो जो आप इसकी जो रेटिंग्स जो है वो डिस्प्ले करवाना चाह रही हैं, जस्ट लाइक कि मैं इसके एम्पेयर्स डिस्प्ले करवाना चाह रही हूँ, तो मैंने इसको चेक इन किया हुआ है। इसमें से आप जो जो वैल्यूज़ जो है वो डिस्प्ले करवाना चाह रहे हैं, किलो वाट्स करवाना चाह रहे हैं, चाहे रेटिंग्स करवाना चाह रहे हैं, तो उनको आप डिस्प्ले करवा सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट आप लोगों के पास जो है वो इस पे रिपोर्ट मैनेजर है, कि आपने रिपोर्ट मैनेजर पर जाकर जो है वो इसके आपने जस्ट लाइक जैसे लोड फ्लो रिपोर्ट जनरेट की थी लास्ट टाइम, तो आप इस बार जो है वो शॉर्ट सर्किट रिपोर्ट जो है वो इसको डिस्प्ले करवा सकते हैं। शॉर्ट सर्किट रिजल्ट्स में जाके शॉर्ट सर्किट रिपोर्ट को सिलेक्ट करके आप जिस भी पीडीएफ फाइल लेना चाह रहे हैं, जो वर्ड फाइल लेना चाह रहे हैं, तो उसके अकॉर्डिंगली उसको आप जो है वो जनरेट करवा सकते हैं, ठीक है। और इसी तरह से आप लोग जो है वो मल्टीपल बसेस पे जो है वो फॉल्ट इंट्रोड्यूस करवा सकते हैं। अब आप लोगों ने क्या टास्क परफॉर्म करना है कि आपने डिफरेंट बसेस पे फॉल्ट इंट्रोड्यूस करवाना है वन बाय वन, और आपने उसकी जो है वो लोड फ्लो रिपोर्ट जो है वो जनरेट करनी है और उसका जो है वो डिफरेंस ऑब्जर्व करना। एंड दैट वाज द एंड ऑफ आवर लैब। एंड इफ यू स्टिल हैव एनी क्वेश्चंस और कंफ्यूजंस, देन यू कैन आस्क ऑन द ऑनलाइन क्लास सेशन। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफ़िज़।